Realme के इस पतले से फोन में 7000 mAh बैटरी दी गई है और साथ में 60 वॉट फास्ट चार्जिंग। ये है Realme 16 जो अप्रैल के सेकंड वीक में लॉन्च होने वाला है। आगे इसमें 6.57 इंच का फ्लैट 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला एमोलेड डिस्प्ले लगा हुआ है और पीछे हॉरिजॉन्टल एयर डिजाइन के साथ 50+2 मेगापिक्सल डुअल कैमरा सेटअप है और साइड में एक छोटा मिरर भी दिया गया है जिससे आप बैक कैमरे से सेल्फी ले पाओगे और फ्रंट में 50 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। वहीं परफॉर्मेंस के लिए MediaTek Dimensity 6400 टर्बो चिपसेट लगा हुआ है जो LPDDR4X रैम और UFS 2.2 स्टोरेज टाइप के साथ आएगा। इस स्मार्टफोन में IP69 की रेटिंग Android 16 मिलने वाला है।